बैकग्राउंड म्यूजिक चालू करो, स्मोक इफेक्ट लगाओ, क्योंकि जानू साहब का फोन आ रहा है। कॉलर वेट कर करके इमोशनल हो गया। बैटरी ने सुसाइड नोट लिख दिया और रिंगटोन हॉस्पिटल में एडमिट है। अगर अभी भी कॉल रिसीव नहीं हुआ तो मैं स्लो मोशन में एंट्री मारूंगा और डायलॉग बोलूंगा, साथ फोन उठाना सीखो वरना दुनिया तुम्हें सिर्फ ऑनलाइन देखेगी।